Yes, class. Today we discuss here the function in the increasing and decreasing function. First of all, the simple meaning of the increasing and decreasing function. Then we will go in the geometrical meaning of the increasing and decreasing function. Yeah? Yes. First of all, what is the increasing function? Those function is increase, this is called the increasing. Those is decreasing, this is called the decreasing. First, now look here. Suppose I am writing the function here, the fx equal x plus 3, x plus 2. Yeah, suppose that fx equal to minus x plus 2. I am writing the 2 function here. This is a very simple. You write the fx or y. This is not same matter. Means suppose you write your y equal x plus 2. Like value of the y equal to fx. When you give this function simple equation, this is the linear equation. Clear? And this is the straight line. Which equation of the straight line of this? This is the equation of the straight line. Which form? In which form of this equation of straight line? Y equal to mx plus c. This is the intercept form. Y intercept form. Okay? Y equal to mx plus c. Now you equate here. What is the value of the c here? 2. What is the meaning of the c here? Constant. Constant. Y intercept. Or what is the meaning of the m here? Slope. And what is the slope of this equation? 1. This is the class. This one is the from class 11. I am opponent of the increasing and decreasing this portion here. Clear? Now, the value of the m here, value of the m here 1, and value of the c is equal to 2. That means slope of the intercept, slope of the line. Slope of the line here 1. What is the meaning of the slope of the line here? What is the meaning of the m and value of the m? What is the meaning of the 1? 45 degree. Tangent of line draw करेंगे नॉर्मल पियर. First we discuss here कि y equal x plus 2. यानि function this is function. Origin direction of the x axis. This is called here. This is the y value of the fx. This is the x axis. Here not. This is angle is theta here. Slope of theta is 45 degree. When m equal to 1, the theta equal to 45 degree. This one is the 45 degree. Clear? The simple meaning of the increasing function. What is the increasing meaning of the increasing here? Simple meaning of the increasing. When this graph, this line, this will be, x will be the increasing, the y also is increasing. X value is increasing in this graph. Now look in this graph. Value of the x increasing, y also increasing. Is it clear? In this type function is called the increasing function. Is it clear? Any doubt here? This one is a simple meaning. Second function I am taking here, suppose y equal to minus x plus 2. Suppose x, aapke paas kitna hai? M equal to kitna aapke paas? Minus 1. Slope kitna aapke paas? What is the slope here? Minus 1. So what value of the theta here? 10 theta. 135 degree na. Tan theta equal to minus 1, what value of minus 1? 1 is 135. Theta equal to 10 degree. 135 degree. Means the aapka slope aayega wo distance se aayega. Now look in this graph here. This angle is the positive direction of the axis, theta equal to 135 degree. Then not 135 degree. In this type graph is called the decreasing graph. Why is called a decreasing here? Value of the x increasing, but y is also decreasing here. Suppose you go in this point to this point here. Value of x is the increasing. X is the increasing here. Every point x is the increasing. Clear? But value of the y is the decreasing from this point to this point. In this type function is called the decreasing function. Y is called decreasing,
when x is increasing but y is not increasing, we call that decreasing function. Then suppose here x is increasing and y also is increasing, this is called the increasing function. Is clear not? The simple meaning of the increasing and decreasing is clear not? Done it? Please note down it first. Not the next one. Is it quite not enough? Not required here. Yes, no. Next thing is here. Suppose आपके पास जो function आप trigonometric functions आ जाए कि y equal fx equal sin theta fx equal cos theta fx equal कोई भी trigonometric identity हो सकती है tan theta cot theta sec theta but is clear not any trigonometric functions here then you can draw this graph of this with help of the graph you can say function is increasing and decreasing clear not suppose simple function linear function or trigonometric function you can easily draw but then you can say the graph is increasing or graph is increasing then you can say function is increasing graph is decreasing then you can say graph function is decreasing it is clear not it is clear not but some function suppose aapke function aise aa jaye ki fx is equal to एक्स प्लस बी की पावर फोर एंड ई की पावर फोर एक्स कर दिया इन दिस टाइप अब इसमें तो ग्राफ पॉसिबल नहीं है आपको बनाना अगर कोई फंक्शन हो जाए कि एफ एक्स इक्वल टू एक्स की पावर टू एंड ई की एक्सपोनेंट लॉग एक्स कर दिया समझ आपने लॉग एक्स या कुछ भी आपने एक्सपोनेंशियल डाल दिया लॉग डी फंक्शन डाल दिया इन अदर एक्सेप्ट ऑफ द लीनियर पॉलीनोमियल फंक्शन except of the linear and polynomial function then you suppose you don't know how to this function is increasing or decreasing so how to solve in this question if this function increasing and decreasing we'll discuss here deeply but suppose function is a trigonometric function so some discuss here trigonometric function suppose y equal to sin x sin x mein kitna jayega tell me what is the graph of the sin x This one is the graph of the sine x. This clear not? This is the negative direction of this. This one is the graph of the sine x. Clear not? So this one is the graph of the sine x. So you can easily say that in this type function is increasing or decreasing. Clear? But suppose function in this form. So how to say this function is increasing and decreasing? Then we'll discuss about in this topic, in this type function, listen here, we will discuss here, in this topic here, suppose unknown functions, we don't know how to draw the graph of any function, so how to draw the graph of this function, we will discuss in this topic of questions, how to solve this type question, function increasing and decreasing, how to find it, कैसे इसको हम फाइंड करेंगे कि फंक्शन आपके इनको तो आप इजीली कर सकते हो निश्चित नॉन बेटर पर ये क्वेश्चन जो है कि जो फंक्शन आपके अननोन फंक्शंस हैं जिनका आप ग्राफ ड्रॉ नहीं कर सकते उनको हम कैसे सॉल्व करेंगे कि वो फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग वी विल डिस्कस यार फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव वहाँ से डिस्कस करेंगे उसके लिए कुछ रूल्स हैं क्लियर डायरेक्ट ग्राफ आप ड्रॉ पॉसिबल नहीं है तो सम रूल्स ऑफ द नेक्स्ट एक्सरसाइज Under these rules of the work, then we will say that this function is increasing and decreasing. Clear not? Yes, no. No doubt. Not the math function. Now look here. This is the origin point here. This one is the origin point. This is the non-function. Here non hai. Abhi unknown ke nahi kahe. First we discuss the non-function, then same rule apply to unknown function. So this graph from here to here, this range is greater than the This range of the sine is greater than the zero. यहाँ पे कितना होता है जीरो यहाँ पे कितना आएगा क्या पाई बाई टू नेक्स्ट यहाँ पे कितना आता है पाई यहाँ पे कितना होता है थ्री पाई बाई टू इस पाई में कितना आएगा तो जीरो से आपका जीरो से यहाँ तक अगर हम देखें तो जीरो तक जीरो से पाई बाई टू तक फंक्शन इंक्रीज हो रहा है देखो टू थिंग्स यार यहाँ पे क्वेश्चन करने कैसे मैं बन सकता है पॉजिटिव वैल्यू ऑफ दी साइन एक्स जीरो से पाई पॉजिटिव वैल्यू है ना सारी
तो फंक्शन जीरो से पाई तक इंक्रीज भी हो रहा है डिक्रीज भी हो रहा है. इंक्रीज एंड डिक्रीज द सेकंड मैटर, बट फर्स्ट थिंग हम डिस्कस करते हैं कि जीरो से पाई तक साइन की वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव, और पाई से टू पाई तक वैल्यू क्या कितनी होती है, नेगेटिव. इसकी वैल्यू साइन की वैल्यू. टू थिंग्स, टू टाइप क्वेश्चन अटेंडेड. इंटरवल, अब इनको हम क्या बोलेंगे, इंटरवल. यहाँ पे एक वर्ड आ जाएगा, एक वर्ड आ जाएगा यहाँ पे इंटरवल. इस इंटरवल में साइन की वैल्यूज पॉजिटिव होती हैं जीरो से पाई और नेगेटिव पाई से. बट समथिंग हियर, अगर हम इंटरवल जीरो से पाई, पाई बाई टू और पाई बाई टू से पाई तक की बात करें, जीरो से पाई तक की हम बात करें, तो फंक्शन इज टोटली इंक्रीजिंग, टोटली इंक्रीजिंग. और पाई बाई टू टू क्या हो रहा है, थ्री पाई बाई टू तक, पाई बाई टू से लेकर थ्री पाई बाई टू तक फंक्शन क्या हो रहा है, टोटली डिक्रीज हो रहा है. तो ये आपका इंटरवल माइंड में सेटअप करना पड़ेगा कि साइन का या कॉस का जो भी है फंक्शन कहाँ से कहाँ तक इंक्रीज हो रहा है. ठीक है, सेकेंड थिंग्स कि ये इंक्रीजिंग फंक्शंस हैं. अब इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो इसमें जो भी फंक्शन हमारे पास दे रखा है वाई इक्वल टू एक्स, इसमें हम डिफ्रेंशिएट करते हैं. तो डिफ्रेंशिएट क्या करते हैं हम, डी वाई ओवर डी एक्स इक्वल टू कॉस एक्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द डी वाई ओवर डी एक्स, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द डी वाई ओवर डी. अब देखो सिंपल मीनिंग हम क्लियर कर चुके हैं ऑलरेडी पहले, अब यहाँ पे ज्योमेट्रिकल मीनिंग आ जाता है. व्हाट इज द ज्योमेट्रिकल मीनिंग ऑफ दिस, व्हाट इज द ज्योमेट्रिकल मीनिंग ऑफ द डी वाई डी एक्स हियर, मीन्स स्लोप ऑफ दी, स्लोप ऑफ दी जो फंक्शन है या टेंजेंट है उसका. सपोज हम इसमें टेंजेंट ड्रॉ करें, यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करें, यहाँ पे कितने पॉइंट्स है, बहुत सारे पॉइंट्स है ना, हाउ मेनी पॉइंट, जीरो टू पाई बाई टू हियर मेनी पॉइंट्स, एवरी पॉइंट्स आप स्लोप ड्रॉ कर सकते हैं. एवरी स्लोप ऑफ द जीरो टू पाई बाई टू इज इंक्रीजिंग. तो व्हेन स्लोप इज इंक्रीजिंग देन वी से दैट दिस वन इज द एफ डैश एक्स इज ग्रेटर देन जी, एफ डैश एक्स ग्रेटर देन जी जीरो, जीरो से पाई बाई टू. एफ एक्स की बात नहीं, उसमें साइन फंक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, स्लोप ऑफ द टेंजेंट. स्लोप ऑफ द टेंजेंट का मीनिंग क्या है, वैल्यू ऑफ द टेन थीटा. What is the meaning of the slope of the tangent? Aryan, what is the meaning of the slope of the tangent? The slope of the tangent is the single function that we have. वो तो tangent पर यहाँ geometrical meaning हम कह रहे थे. Slope of the tangent का meaning क्या होता है? Value of the tan theta. Value of the tan theta. Value of the tan theta will be पॉजिटिव है, वैल्यू ऑफ टेन थीटा है पॉजिटिव. एफ डैश एक्स ग्रेटर देन जीरो, एफ एक्स नहीं, एफ डैश एक्स, वी आर डिस्कसिंग एफ डैश एक्स नॉट एफ एक्स. एफ एक्स तो आपका यहाँ से यहाँ तक क्या है, पॉजिटिव है. एफ एक्स तो आपका यहाँ से यहाँ तक पॉजिटिव है, पर एफ डैश एक्स क्या है, यहाँ से यहाँ तक पॉजिटिव है. क्लियर, यानी एफ डैश एक्स मीन्स स्लोप ऑफ द टेंजेंट. स्लोप ऑफ द टेंजेंट मीन्स, स्लोप ऑफ द टेंजेंट मीन्स वैल्यू ऑफ द टेन थीटा, वैल्यू ऑफ द टेन थीटा. तो वैल्यू ऑफ द टेन थीटा हाँ पॉजिटिव होती है, टेल मी फर्स्ट क्वार्टर कहाँ पर होती है, फर्स्ट क्वार्टर में, देयर नॉट. तो स्लोप ऑफ द टेन थीटा विल बी जीरो, यहाँ पे जो हम अगर थीटा की वैल्यू देंगे तो बिटवीन जीरो डिग्री टू 90 डिग्री, बिटवीन जीरो डिग्री टू 90 डिग्री. रिमेंबर तो वैल्यू ऑफ टेन थीटा जीरो टू 90 डिग्री, दिस क्लियर नॉट, जीरो टू 90 डिग्री. अगर हम इसका स्लोप भी हम बना के देखें, सर सपोज ऐसा स्लोप आ रहा है, एक्स एक्सिस आपका ये हो गया, समझ आ गया, नीचे एक्स एक्सिस हो गया. अगर हम इसको एक्स एक्सिस के पहला लाइन खींचे तो ये एक्स एक्सिस हो गया, तो 90 से बिलो है नहीं, सपोज इसमें भी करें तो 90 से बिलो आ रहा है नहीं ना, कोई भी हम स्लोप यहाँ पे खींचेंगे तो क्या होगा, 90 से बिलो है. एंगल कितने बनेंगे, जीरो से 90, एक्सिस तो यहाँ से लगता है. जब ये भी क्वेश्चन आपका जनरेट हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू तक साइन की जो होगी, एंगल की वैल्यू कितनी होगी, जीरो से 90. इसलिए नोट इसकी वैल्यू, वैल्यू ऑफ द टेन थीटा, तो वैल्यू ऑफ द टेन थीटा, वैल्यू ऑफ द टेन थीटा कितनी जाएगी, जीरो से 90. ऑलवेज कमिंग दिस विल बी पॉजिटिव. तो इन दिस रेंज, इस रेंज में इस इंटरवल फंक्शन क्या होगा आपका, ऑलवेज ऑलवेज इंक्रीजिंग. जब फंक्शन इंक्रीजिंग होगा तो वैल्यू ऑफ द एफ डैश एक्स ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो. क्लियर थिंग्स, क्लियर थिंग्स ऑर नॉट.
बट इज ओपन इंटरवल। अब यहाँ पे ओपन इंटरवल एंड क्लोज इंटरवल टू टाइप्स के हमारे पास फंक्शन बन जाएंगे, ओपन इंटरवल एंड क्लोज इंटरवल। देखो जीरो से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू अगर हम ओपन इंटरवल, दिस इज सिंबल ऑफ द ओपन इंटरवल, क्लियर। एक्स बिलोंग्स हियर, एक्स बिलोंग्स हियर जीरो टू पाई बाई टू, देन वी कैन से हियर कि एफ डैस एक्स ग्रेटर देन जीरो, एफ डैस एक्स ग्रेटर देन जीरो, क्लियर। और व्हेन यू से हियर कि एक्स बिलोंग्स क्लोज इंटरवल जीरो टू पाई बाई टू, देन यू कैन से कि एफ एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, जीरो में इंक्लूड हो जाएगा आपका। When you take the closed interval, when you take the closed interval, then you putting here zero also. When you take here open interval, then you not take here zero. It is clear not? So in this type function, the upper gap only f. This is not f. This is the f dash x. This is the value of the f dash x, not f x. F dash x is greater than zero. F dash x is greater than equal to zero. In this type function is called the strictly increasing. In this type function is called the strictly not the least score. When x belongs due to pi by 2, the f is strictly increasing. And when x belongs due to pi by 2, then this is only increasing function. This is called your increasing function. Clear? It is clear not? Yes, sir. It is clear not? Yes. Function आपका यहाँ से यहाँ तक जब जाएगा तो आपका क्या होगा? Close interval में क्या होगा? ओनली इंक्रीजिंग। ओपन इंटरवल में क्या आएगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग इंक्लूडिंग द एंड लिमिट। सो एंड लिमिट आप इंक्लूड कर दो तो आपका क्या हो जाएगा? सिंपल इंक्रीजिंग, और डिक्रीजिंग में सिंपल डिक्रीजिंग, क्लियर। एंड लिमिट्स आप यूज करेंगे तो रिप्रेजेंट करेंगे क्लोज इंटरवल से, और दिस इज कॉल्ड हियर इंक्रीजिंग फंक्शन। सो हम कह सकते हैं कि एफ एक्स इज इंक्रीजिंग फंक्शन, इंक्रीजिंग फंक्शन। और इस कंडीशन में हम क्या कहेंगे यहाँ पर टर्म लिमिट? सो इस कंडीशन में कहेंगे कि एक्स बिलोंग ओपन इंटरवल जीरो टू पाई बाई टू, देन एफ एस एक्स ग्रेटर देन जीरो, सो हम क्या कह सकते हैं कि एफ एक्स इज इंक्रीजिंग फंक्शन, क्लियर। ओपन इंटरवल में स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, क्लोज इंटरवल में सिंपल इंक्रीजिंग, क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट, जब इस पॉइंट पे सपोज हम इस पॉइंट पे आ गए, इसमें तो थोड़ा करते हैं इसका वो कंप्लीट। सपोज हम ओनली इस पॉइंट पे आ गए, यहाँ पे आता क्या है? स्लोप जीरो हो रहा है। फर्स्ट कंडीशन इंक्रीजिंग, सेकेंड कंडीशन हम पाई बाई टू में ओनली हम काउंट, वी आर काउंटिंग ओनली पाई बाई टू, यहाँ पे साइड की वैल्यू होगी और जीरो, यहाँ पे जीरो काउंट होता है, क्लियर। इस पॉइंट को हम कहते हैं कांस्टेंट पॉइंट, क्या बोलते हैं इसको? और कांस्टेंट पॉइंट की स्लोप क्या होता है? ऑलवेज कांस्टेंट पॉइंट में क्या होगा? स्लोप जीरो, क्लियर। जब थीटा की वैल्यू जीरो, टाइम जीरो कितना होता है? जीरो। जब टू लाइन्स आपकी पैरेलल होती है तो एंगल क्या होता है? जीरो। तो ये जो लाइन है, जब यह 95 में पहुंच जाएगा तो ये जो टेंजेंट है एक्सेस के पैरेलल हो जाता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे जनरेट हो गया, तीसरा क्वेश्चन सॉरी, कि जब पैरेलल लाइन्स होंगी तो क्या होगा? कांस्टेंट फंक्शन, क्या होगा? कांस्टेंट फंक्शन ए। सेकंड पॉइंट यहाँ पे क्या क्वेश्चन जनरेट हो सकता है? एंगल जीरो होगा, क्लियर। और एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। और ऑलवेज आपने इसी का यूज़ करना है, जब फंक्शन इंक्रीज ना हो डिक्रीज ना हो, जो आपके अननोन फंक्शंस होते हैं। इस क्लियर, हम इस पॉइंट यहाँ पे क्यों आए? इस पॉइंट में आने का रीज़न यही था कि हमें ये आपको बताना था कि कांस्टेंट फंक्शन जो आपके होते हैं वहाँ पे क्या होती है? स्लोप जीरो होगा। तो इसी पॉइंट से हम क्या निकालेंगे? हम अननोन फंक्शन की आप वैल्यू फाइंड करेंगे कि फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है? पॉइंट स्लोप क्या होगा? जीरो हो जाएगा। तो ऐसे फंक्शन क्या बोलते हैं? कांस्टेंट फंक्शन, ना वहाँ पे इंक्रीजिंग है ना डिक्रीजिंग है, क्लियर। पॉइंट नंबर टू इज क्लियर नॉट? क्लियर, एनी डाउट यार? थर्ड पॉइंट, इस यहाँ पे यहाँ से आता एंगल की वैल्यू होती है बिटवीन जीरो टू नाइनटी, यहाँ पे कितनी हो जाएगी कांस्टेंट फंक्शन में? जीरो। अब डिक्रीजिंग फंक्शन में आ जाइए, डिक्रीजिंग फंक्शन में आप क्या
डिक्रीजिंग फंक्शन आपके बिटवीन किससे आएंगे? तो अगर ये लाइन लेफ्ट से आ रही है तो ये लाइन ऐसे जाएगी ना, ये कौन से कितने कितने एंगल बनेंगे? कुछ 180 से ज़्यादा 180 और 90 के बिटवीन बनेंगे। वो तो स्लोप के ऊपर डिपेंड करेगा ना, कहाँ से ना स्लोप आ रहा है, क्लियर? जो भी हम लाइन खींचेंगे एक्सेस के पैरल ऐसे पर आएगा, उस टोटल एंगल कितने आएंगे आपके पास? बिटवीन 90 एंड फोर्थ क्वेश्चन आपका जनरेट हो सकता है कि जब आपका फंक्शन डिक्रीज होगा तो एंगल की वैल्यू कितनी होती है? बिटवीन बिटवीन 90 एंड 180। फोर्थ क्वेश्चन बता रहा हूँ, व्हेन फंक्शन इज डिक्रीजिंग, कोई फंक्शन डिक्रीजिंग होगा इसकी बात नहीं करो, व्हेन फंक्शन इज डिक्रीजिंग एंगल की वैल्यू कितनी होगी आपके पास? बिटवीन 90 टू 180। ये ध्यान रखना है, डिक्रीजिंग फंक्शन में आपकी एंगल की वैल्यू कितनी होगी? बिटवीन 90 टू 180, क्लियर? नॉट 90 नॉट 180, बिटवीन, क्लियर? नेक्स्ट थिंग सर, फंक्शन के अब टेन थीटा क्या होगा आपका, जो आपका जो एफ डैश एक्स है, अब इस केस में कितना हो जाएगा एफ डैश एक्स दैट मीन द फंक्शन इज लेस देन 0, कितना हो जाएगा? लेस देन 0 या लेस देन इक्वल टू 0। इसी चीज को मैं आपके फाइन एक्स इक्वल टू कितना है आपके पास? पाई बाई टू से पाई, फंक्शन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एफ डैश 0, सो एफ एक्स इज फंक्शन आपका डिक्रीजिंग कब होगा? वैल्यू यूजिंग द ओपन इंटरवल देन फंक्शन इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। हो गया की पॉइंट, तो व्हेन दिस पाई बाय 2 से पाई, इसमें फंक्शन इंक्रीजिंग एंड डिक्रीज आएगा, क्लियर? बट आपको जो अननोन फंक्शंस है उसके लिए हमने जो कंडीशन आपको बताई थी, क्या बताई? एफ डैश एक्स इक्वल टू ऑलवेज क्या करना, आपको जीरो करना है, फंक्शन कॉन्स्टेंट करना है, ना इंक्रीजिंग कंडीशन ना डिक्रीजिंग कंडीशन। तो इन दिस पॉइंट इज कॉल्ड, जो भी फंक्शन के हम वैल्यू निकालते हैं, पॉइंट्स निकालते हैं, दिस इज कॉल्ड द क्रिटिकल पॉइंट्स। इनको क्या बोलते हैं हम? फिफ्थ पॉइंट है, इस पॉइंट पर हम एक्स की जो भी वैल्यू आएंगे फंक्शन में, जब हमारे पास फंक्शन बहुत सारा एक्स के सपोज हमारे पास बहुत सारी वैल्यू आ गई, जैसे वहाँ एक्स की वैल्यू 2 आ गई, एक्स की वैल्यू -3 आ गई, एक्स की वैल्यू 1 आ गई, इन दिस वैल्यू का क्या बोलते हैं? क्रिटिकल पॉइंट्स। तो बोलते इसको डिपेंड ऑन दी आपके फंक्शंस हैं, अगर लीनियर फंक्शंस हैं एक वैल्यू, पार्टी का है तो 2 वैल्यू, क्यूबिक है तो 3 वैल्यू, डिपेंड ऑन दी फंक्शन टू फंक्शन चेंज, क्लियर? तो अननोन फंक्शंस आपके, तो एक्स की जब वैल्यू फाइंड करेंगे नेम ऑफ दिस वैल्यू क्या होंगे आपके पास? क्या होगा? क्रिटिकल पॉइंट्स। ऐसा क्या बोलते हैं इनको? क्रिटिकल पॉइंट्स। क्वेश्चन आता है, आ सकता है ना, क्रिटिकल पॉइंट्स क्या होते हैं? जो वैल्यू ऑफ द एक्स होगी उनको क्या बोलते हैं? क्रिटिकल पॉइंट्स, क्लियर? डन इट। नेक्स्ट थिंग्स, व्हाट आंसर? नीदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग। सेकंड थिंग्स, सपोज फंक्शन आपके हाथ पर 0 टू पाई, 0 से पाई बाई 2 है, इस कंडीशन में क्या होगा? फंक्शन 0 से पाई को साइन एक्स है, फंक्शन इज ओनली इंक्रीजिंग नॉट डिक्रीजिंग, फंक्शन आपका ओनली इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। अगर सपोज फंक्शन आपका पाई बाई 2 टू 0 है, फंक्शन ओनली क्या हो रहा है? तो पाई बाई 2 टू पाई, पाई बाई 2 से पाई कितना जा रहा है? फंक्शन ओनली क्या हो रहा है? डिक्रीज। टोटल फंक्शन क्या हो जाएगा? डिक्रीजिंग हो जाएगा, क्लियर? पर इस लिमिट में अंदर 0 से पाई, अगर हम यहाँ से आप टोटल एक ही इंटरवल ले लें, इस इंटरवल में फंक्शन नीदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग, व्हेन बोथ कंडीशन हैपन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग देन विल बी द आंसर हियर नीदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग, इट इज क्लियर? इट इज क्लियर नॉट? नेक्स्ट थिंग्स हियर, आपका जो सपोज आपका एक फंक्शन है स्टेटली इंक्रीजिंग और स्टेटली डिक्रीजिंग कैसे बनता है?
क्वेश्चन, सपोज आपके पास एक फंक्शन है, आपके पास क्वेश्चन दे रखा है आपके पास स्टिकली इंक्रीजिंग और इंक्रीजिंग फंक्शन कैसे ग्राफ कैसे बनता है, उनका ग्राफ भी देखेंगे जो पे बने हुए हैं। सपोज आपके पास एक फंक्शन है, इन दिस टाइप फंक्शन इज कॉल्ड द इंक्रीजिंग फंक्शन, इन दिस टाइप फंक्शन इज कॉल्ड यर, देखो जीरो से पूरा इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे कॉन्स्टेंट हो गया और फिर इंक्रीज हो गया, टोटल फंक्शन क्या हुआ इंक्रीज हो, टोटल फंक्शन क्या हुआ इंक्रीज, टाइप को हम क्या कहते हैं एफ डैश इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, कौन सा फंक्शन है इंक्रीजिंग फंक्शन, क्लियर, एनी प्रॉब्लम हियर। अगर सपोज फंक्शन आपके पास ऐसा है, फंक्शन आपके पास यह है डायरेक्टली ऐसा है, क्लियर, डायरेक्टली यह है क्लियर, या कर्म में ले लो प्रॉब्लम की स्टेट टाइम में हो सकती है, कर्म टाइम हो सकती है, कर्म ऐसा भी हो सकता है प्रॉब्लम स्टेट टाइम में हो सकता है, सपोज प्रॉब्लम ये है तो स्टेट टाइम में हो सकती है क्लियर में, तो ये फंक्शन क्या हो गया आपके पास इंक्रीज हो रहा है, एफ डैश एक्स ओनली इंक्रीजिंग नॉट इंक्लूडिंग यू, इसमें टोटली क्या है इंक्रीज हो रहा है फंक्शन, टोटली क्या हो रहा है कहीं पे ऐसा कोई आपका इंटरवल नहीं है जिसमें उसको कॉन्स्टेंट ही हो रहा है, देखो इसमें यहाँ से यहाँ तक इंक्रीज हुआ फिर कॉन्स्टेंट हो गया फिर इंक्रीज हो गया, तो इंक्लूडिंग जीरो इस फंक्शन में स्लोपिंग अभी क्या रहेगी जीरो, इस पोर्सन में स्लोपिंग अभी कितनी है जीरो, वी आर इंक्लूडिंग योर जीरो, यहाँ पे कोई ऐसा स्लोप नहीं है जो यहाँ पे कॉन्स्टेंट हो रहा है फंक्शन, ऑलवेज कंटिन्यूसली क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज इस फंक्शन को क्या बोलेंगे स्ट्रिक्टली इंक्रीज, ये फंक्शन क्या हो गया आपके पास सिंपल इंक्रीज, इज क्लियर। नेक्स्ट में देखो नेक्स्ट पार्ट क्या आपके पास, ये फंक्शन डिक्रीजिंग है, यहाँ से आता डिक्रीज हुआ फिर कॉन्स्टेंट फिर डिक्रीज हुआ, तो इन दिस टाइप फंक्शन इज कॉल्ड हियर डिक्रीजिंग फंक्शन, मींस एफ डैश एज लेस देन इक्वल टू जीरो, क्योंकि इस पार्ट में क्या फंक्शन इस इंटरवल में क्या था जीरो, इस इंटरवल में डिक्रीज, इस इंटरवल में जीरो, इस इंटरवल में अगेन डिक्रीज, तो इसके हम फंक्शन को बोलते हैं एफ डैश लेस देन इक्वल टू जीरो, और सेम इसका अपोजिट करेंगे कितना देगा सेम, डायरेक्टली अगर हमको डिक्रीज करा दें ऐसे तो ये इसमें फंक्शन क्या जाएगा स्ट्रिक्टली डिक्रीज, एफ डैश एक्स लेस देन एफ डैश एक्स लेस देन स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का ग्राफ कैसे होता है डायरेक्टली आपको क्या हो गया डायरेक्टली,